आप चेस भी खेलते हो? चेस भी खेलते हो? अरे वाह, चेस में बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। अब एक बहुत बड़ी इंस्पिरेशन हो गौरव। मैं हर एक बच्चे से भी कहना चाहूँगा कि कुछ नहीं रोक सकता। अगर आप ठान लो तो आपको कुछ नहीं रोक सकता। आप चेस खेलते हो, आप 100 आउट ऑफ 100 स्कोर करते हो एसएससी में, आप 94% बनाते हो, तो मतलब दिस इज अ रियल अमेजिंग एंड इंटरेस्टिंग स्टोरी, इंस्पायरिंग स्टोरी। आई एम रियली प्राउड ऑफ यू। लाइफ में कोई भी प्रॉब्लम आ जाए, पर अगर आप सोच लोगे कि करना है तो यू कैन डू इट, और वो एग्जांपल है आज हमारे सामने।